इस लेवल में मुझे क्या करना है कि इनकी किचन जो है उसको रेनोवेट करके देना है। तो यहाँ पे देखो क्या हालत है, कपड़े रखने की जगह नहीं है, आग जल रही है, पानी खराब है, इवन कि पूरा किचन ही मैसी है। और पूरे किचन को मुझे 5 स्टार कलेक्ट करके, 3 स्टार, 4 सेलेक्ट, 5 जितने हो रहे उन सब से मुझे इनका किचन ठीक करके देना। सबसे पहले मुझे वो 4 पिजन उड़ाएंगे तो तब जाके मुझे 1 स्टार मिलेगा। तो वो उड़ा दिए, अब मुझे 1 स्टार मिल गया है। इसके बाद मुझे ये पत्ती का भी इधर साथ में क्लियर किया था, ये मुझे कल खाया हुआ मैंने किया नहीं था। और दूसरे स्टार के लिए इसी तरह मुझे स्टार के लिए खींचते जाना है लगातार, ताकि स्टार लेती जाऊँ और किचन में जो चीज़ें हैं वो स्टार के थ्रू पूरी करते जाऊँ। आप सब लोग जो मेरी गैंग देख रहे हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। और ये साथ साथ चीज़ें मिलती भी जा रही हैं। आप देखते हैं ये चीज़ें कहाँ तक कैसे मैं किचन कहाँ तक रेनोवेट करके दे सकता हूँ। ये चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। स्टार्स के लिए खेला जा रहा है, कभी पौधे फाड़ रही हूँ, कभी लकड़ियाँ फाड़ रही हूँ, कभी पिजन्स हटा रही हूँ। ये धमाके होते हैं, इसका तो मज़ा ही अलग है। मुझे पटाखे में कॉइन कलेक्ट करने हैं, मुझे इसी को जितने हो सकते हैं उतने कॉइन कलेक्ट करने हैं।